आज हम बात करेंगे कि खांसी के साथ कुछ ख़वातीन और हज़रात में जो है वो पेशाब जो है छोटा उसके ऊपर उनका कंट्रोल नहीं होता और वो निकल जाता है। तो अगर हम इसके लिए होम्योपैथी के लिए जो बायोकेमिक मेडिसिन है उनको अगर हम इस्तेमाल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अहमद एजाज है और मैं स्मिलियोमी क्लिनिक्स एंड राइट इंस्टीट्यूट ऑफ माइंड साइंसेज हैदराबाद से आपसे मुखातब हूँ। आज हम बात करेंगे कि खांसी के साथ कुछ ख़वातीन और हज़रात में जो है वो पेशाब जो है छोटा उसके ऊपर उनका कंट्रोल नहीं होता और वो निकल जाता है। तो अगर हम इसके लिए होम्योपैथी के लिए जो बायोकेमिक मेडिसिन है उनको अगर हम इस्तेमाल करें तो वो कौन सा फार्मूला हो सकता है। सबसे पहले जो है वो फेरमफास 12x में, कालीम्योर जो है वो 6x में, और नेट्रियम और एटिकम जो है वो भी 6x में। तो ये तीन अद्वियात जो हैं वो आप इनको आपस में मिला लें और उसकी 4 टैबलेट जो है वो दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करें नीम गर्म पानी के साथ। तो आपका ये जो यूरिनरी जो ब्लैडर है उसकी जो वीकनेस है और उसके साथ ये जो इशू है पेशाब के अखराज का, वो ख़त्म हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच।